इन विशाल पत्थरों को हटाने के पीछे का कारण जान आप भी दंग रह जाओगे। भले ही दिखने में ये कोई साधारण पत्थर लगे, पर सच कुछ और ही है। यह एक ऐसा पत्थर है जिसके अंदर से मेटल जैसी आवाज आती है। यकीन नहीं हुआ होगा तो एक बार आप लोग इसकी आवाज सुनिए। इस पत्थर को रिंगिंग रॉक्स यानी बजने वाला पत्थर कहते हैं। ये कोई जादू नहीं बल्कि विज्ञान का एक अद्भुत उदाहरण है। इन पत्थरों को जब किसी और पत्थर या धातु से मारा जाता है तो इससे घंटी जैसी ध्वनि निकलती है, मानो किसी ने लोहे की छड़ बजाई हो। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये पत्थर विशेष प्रकार की ज्वालामुखीय चट्टानों जैसे डायाबेस या बेसाल्ट से बने होते हैं, जिनमें लोहा और अन्य धात्विक तत्व पाए जाते हैं। इन पत्थरों के अंदर प्राकृतिक रूप से तनाव होता है और जब इन्हें मारा जाता है तो ये कंपन करते हैं, ठीक वैसे जैसे कोई तार वाला वाद्य यंत्र।